अस्सलामुअलैकुम। ये पीसीबी आई है, हमें भेजी है भाई गुलाम नबी ने उमरकोट से। तो इसमें देखते हैं अब क्या मसला है इसमें। उन्होंने बताया कि F1 का एरर आता है, तो देख लेते हैं अभी हम क्यों क्यों आता है। पहले भी रिपेयर हुई है, कहते हैं कि रिपेयर करवाई थी हमने। तो इसमें अब ये देखें कि ये हायर की है, 1.5 टन की ये। तो ये देखें, यहाँ से आपको नज़र आ रहा होगा, ये देखें यहाँ से भी काफ़ी इसका जो काम है, ये देखिए सारा काम इसका हुआ हुआ है। ये देखें, चेक कर सकते हैं आप। ये देखिए सारा काम जो है ये सारा उन्होंने कहीं से करवाया। ये देखें उन्होंने पता नहीं क्या क्या किया इस पर। ये देखें जी, ठीक है। तो इसमें ये ऐसे काम करने की ज़रूरत तो नहीं होती। अब ये मुझे आज तक नहीं समझ आई कि ये ऐसा काम करते क्यों है। और पीछे से जब इसको हम बैक से देखते हैं तो इसको अब यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ से भी इसका काफ़ी हद तक काम किया हुआ है इन्होंने। तो ये देखें, इसके कैपेसिटर के भी ये दोबारा ये देखें सोल्डिंग की हुई है। और इसके अलावा ये जो इसका ये देखें काफ़ी हद तक काम इसका ये देखें किया हुआ है। और ये देखें ये वाला भी जो है, ये चीज़ें इसमें देखें शॉर्ट हैं इसमें। ये देखें जी, ठीक है। ये देखें आपने काम उसका काफ़ी ज़्यादा काम किया उन्होंने। अब ये मुझे नहीं पता कि ये किस वजह से उन्होंने ये देखें ये कैपेसिटर निकाला हुआ, ये एसएमडी दोबारा लगाई हुई है। ये सारी एसएमडी पे दोबारा काम इस पे ये किया हुआ है। ये देखने इस हिस्से पे भी। और ऐसे ही चलते हैं आगे देखते हैं। तो बाकी जो पीसीबी है, ये देखें ये भी जो है आईसी है, इसको भी दोबारा रिसोल्डिंग किया हुआ है। और हत्ता कि इसका जो मेन आईसी है उसको भी उन्होंने एक दफ़ा हीट गन लगा के दोबारा किया है। तो इस तरह रिपेयर होके आई है हमारे पास, काफ़ी रिपेयरिंग हुई हुई है इसकी। और इसमें ये देख सकते हैं कि यहाँ से भी ये देखें ये छीली हुई है, इसको बड़ी अच्छी तरीके से कुछ किया हुआ है, पता नहीं क्या क्या किया है इसको। तो अब देखते हैं इसको वोल्टेज दे के कि इसकी क्या मसला है, इसमें सप्लाई में कोई प्रॉब्लम है इसकी, या इसमें कोई और ऐसी प्रॉब्लम है कि जिसकी वजह से ये पीसीबी फॉल्ट कर रही है, और क्या फॉल्ट है इसको। तो हम अब इसको देते हैं, वोल्टेज देता हूँ मैं। तो वोल्टेज देने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पे ये रिएक्टर लगाना पड़ेगा। ये देखें ये रिएक्टर की ये दो हमारे, ये देख रहे हैं हम, इसको लगाते हैं, हम रिएक्टर लगा देते हैं एक इधर। और इसको ये जो इसकी उल्टी सीधी साइड नहीं होती रिएक्टर की, तो अपना तो इसका स्पेशल होता है जैक, वो तो उल्टा नहीं लगता। ये भी इसमें भी कोई ऐसा इशू नहीं है, ये आप इसे उल्टा सीधा चेक करके लगाएं। जो मसला है इसमें कोई ऐसा मसला नहीं होता, ये लग गई। तो अब मैं इसको देता हूँ, वोल्टेज देता हूँ, दे के देखता हूँ कि ये ऑन होती है या नहीं। सीरीज में लगाते हैं हम सबसे पहले। तो सबसे पहले मैं इसको लगाता हूँ सीरीज पे। तो सीरीज पे लगा के देखता हूँ कि इसमें क्या मसला है। इसमें एसएमपी सप्लाई का मसला तो नहीं है या कोई और प्रॉब्लम है, पहले हम वो चेक कर लेते हैं, उसके बाद इसको देखते हैं सारा काम जो भी इसमें है। तो उसके लिए मैं ये देखें, ये नज़र आपको आ रहा होगा, ये एन लिखा हुआ है और ये एल, एन और एल पे मैं इसके देता हूँ वोल्टेज। तो अभी मुझे इसका पता चल जाएगा कि इसमें क्या फॉल्ट है, और आपको भी दिखाता हूँ मैं। असल में जब ज़रूरत नहीं ना होती चीज़ों की, वहाँ पे काम हो जाए ना, तो बड़ा मसला आ जाता है काम में। अब हम इसको यहाँ पे रखेंगे। इसकी एसएमपीएस सप्लाई का जो होता है मसला ये है, यहाँ पे एक एलईडी लगी होती है, ये नज़र आ रही है आपको, और एक कैपेसिटर वाली एलईडी वो नज़र आ रही है। तो ये देखते हैं कि इसकी जो सप्लाई है वो ऑन हो रही है या नहीं हो रही, या इसमें कोई प्रॉब्लम है। फिर एक दफ़ा देख लेते हैं कुछ चीज़ इसकी बर्न तो नहीं हुई, कोई मसला नहीं। तो यहाँ पे रख के इसको देख लेता हूँ मैं अभी। ये देखें, ये देखें, सॉरी, हाँ जी, दोनों लाइटें ऑन हो गई। ये देखें, चेक करें, ये दोनों लाइटें, ये देखें कैपेसिटर वाली और रिले भी ऑन हो गई इसकी। तो इसका ये मतलब है कि इसमें एसएमएस जो सप्लाई है इसमें फॉल्ट नहीं है इसके। तो इसमें देखते हैं अब चला के इसको, तो एक दफ़ा कम्युनिकेशन करेंगे हम इसकी। ये देखें डिस्चार्ज कर लिया इसको। इसका ना बड़े आसानी से बड़ी चीज़ों का, इसका सब चीज़ों का पता चल जाता है। कोई ज़्यादा मेहनत करने की या ऐसा नहीं करना पड़ता कि बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत होती है, फिर पता चलता है कि फ़ॉल्ट क्या है इसमें। तो ये हमारे पास पीसीबी पड़ी है, ये लगेगी। ये देखें ये कम्युनिकेशन है,
ये यहाँ से आती है, कम्युनिकेशन की वायर है, ये देखें ये यहाँ से कम्युनिकेशन की वायर आती है, तो ये यहाँ लगती है। और इसके बाद ये देखें ये इसकी एल वाली है ये, और ये देखें एल लिखा हुआ है इधर, तो मैं इसको लगा देता हूँ इधर। और ये देखें इसकी एन वाली है, तो ये लग गई इधर, ये इधर। अब रह गए इसके जो है, ये देखें सेंसर लगाते हैं अब हम, ये सेंसर है, ये सेंसर इसके लग गए। अब इसका लगा देते हैं हम कंप्रेसर भी, ये देखें कंप्रेसर का जैक भी मैंने लगा दिया इसका। तो और अब कोई चीज़ इसमें नहीं रह गई ऐसी जो अब लगाने वाली हो, तो मुकम्मल है। इसके बाद ये देखें जी, ये हमारा आ गया डिस्प्ले है ये वाला, तो हम यहाँ से इसको चलाएंगे। और ये इसकी इंडोर की जो ब्लोअर मोटर है ये लगा दी हमने। तो अब लगाएंगे इसे हम मेन इसकी वायर लगाएंगे। तो ये एसी चलो यहाँ पे लगा देते हैं, और इसको लगाते हैं हम यहाँ पे जी। तो अब इसको लगाता हूँ मैं, ये देखें जी, ये मैंने इसको प्लग इन कर दिया। अब इसे चलाते हैं हम रिमोट से, ये देखें जी, ये मैंने रिमोट से कर दिया अब ऑन। ये सेट टेम्परेचर आपको इसका ये देखें 16 नज़र आ रहा होगा। तो अब इसकी कुछ देर के बाद ये मोटर ऑन हो जाएगी। ये देखें जी, ये मोटर अभी चली नहीं, इसकी कुछ आज ऑन हो गई, ये देखें नज़र आ रही है आप। लेकिन मसला अब ये है कि इसमें जो मैंने चीज़ देखी अभी, वो आपको भी दिखाता हूँ कि इसमें ये देखें, आप चेक कर सकते हैं कि ये कम्युनिकेशन की ये एलईडी लगी होती है। तो ये देखें इसकी जो एलईडी है, ये इसकी जो प्रॉपर इसमें आते हैं पल्स वो नहीं आ रहे इसके। तो अब इसमें चेक करता हूँ मैं, कुछ टाइम देते हैं इसको, कैमरा ऑफ करने के बाद देते हैं कुछ टाइम, मैं देता हूँ इसको कि ये दोबारा चलाते हैं हम इसको। इसको कर देता हूँ कैमरा, अब मैं ऑफ करता हूँ। तो दोबारा चलाते हैं कि इसमें कोई एरर आता है, कुछ टाइम इससे वीडियो लंबी हो जाएगी, तो मैं ऑन कैमरा ही काम करूँगा जो होगा। कुछ टाइम बंद करता हूँ इसे। तो जी अब 25 मिनट हो चुके हैं इसको, मैंने दोबारा देखा तो इसको चलाया, तो अभी तक इसमें कोई एरर नहीं आया। तो अब इसको देखता हूँ, मैं चेक करता हूँ कि इसमें जो क्या मसला है, ये ऑन क्यों नहीं हो रही, क्या इसमें प्रॉब्लम क्या है। एरर भी नहीं आया और इसमें प्रॉब्लम क्या है अभी ये पता चलेगा हमें। तो इसके लिए हमें चाहिए डीएसओ। तो ये डीएसओ हमारा है, तो इसको मैं करता हूँ ऑन, इसके साथ लगाता हूँ। ये देखें इसकी पिन कहाँ पड़ी है जी, देखें ज़रा, पिन होगी इधर इसकी। तो अब कमो बेश कोई इसको चलते हुए कोई आधा घंटा हो गया, तो या 30 मिनट, तो अभी तक इसमें ये देखें सेट टेम्परेचर 16 ही, एरर नहीं आया। अब होता यह है कि इसकी एरर आने की वजह ये होती है कि इसमें स्टार्ट नहीं होना, इसने इसलिए नहीं हो रहा कि इसमें जो कम्युनिकेशन है ना वो एक प्रॉपर नहीं हो रही है कम, हो रही है कम। तो अब इसकी कम्युनिकेशन जो है वो डीएसओ पे आपको नज़र दिखाते हैं हम, आज नज़र आ जाएगी, चेक करवाएंगे डीएसओ। तो ये देखें इसमें पल्स चेक करता हूँ मैं, करवाता हूँ आपको यहाँ से। तो ये प्रॉपर नहीं आ रहा है जो है, इसलिए ये सारा मसला इसमें आ रहा है। ये देखें जी, ये यहाँ से मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखें ये पल्स जो है, ये देखें इसमें नीचे देखें ज़्यादा बन रहे हैं, नीचे वाली साइड पे नज़र आपको आ रहा होगा। ये देखें जी, ठीक है। और इसकी वजह ही यही वजह है इसकी मेन, कि ये देखें आप, ये देखें डीएसओ पे, ये देख सकते हैं आप। और लाइट को ज़रा साइड पे कर दें और दूसरी तरफ कर दें, और ज़्यादा कर दें दूसरी तरफ बाहर की तरफ अंधेरा हो जाए। हाँ बस, ये देखें जी, ये यहाँ पे मैं आपको दिखा सकता हूँ कि ये देखें पल्स इसके नहीं आ रहे। तो यहाँ पे आप, और ये मैं यहाँ पे चेक कर रही है जो कि इस बीसीबी से आउट हैं, तो इसलिए ये देख सकते हैं आप, मैंने आपको ये देखें कि इसमें ये मसला है कि जिसकी वजह से ये काम नहीं कर रही इसमें। तो इसलिए इसमें अब पल्स जो है वो कम आ रहे हैं, इस पे जो उसकी जो है रीडिंग वो उसके हिसाब से नहीं आ रही, और इसमें यही मसला है। अब ये मसला ये है कि ये कम्युनिकेशन फॉल्ट है, कम्युनिकेशन पूरी नहीं हो रही, कि जिसकी वजह से ये इसमें एरर भी नहीं आ रहा और ये अब चल भी नहीं रही। तो ना ही इसमें एरर आना है, बेशक ये 4 घंटे 2 घंटे जितनी देर मर्जी ये आप लगाई रखें, एरर नहीं आएगा, क्योंकि थोड़े थोड़े पल्स जा रहे हैं, वो पल्स स्टैंड बाई पल्स हैं इसके, तो इसने स्टैंड बाई रहना है। इसलिए भाई इसका कोई हल नहीं इसका,
तो ऐसी चीज़ को इतने देर से चेक करने का कोई मकसद ही नहीं होता। इसको हम अब सोल्डर आयरन लगाते, बाकी काम करते, चीज़ें निकालते करते तो फजूल टाइम ज़ाया होना था। इसके मेन आईसी में मसला है ये। शुक्रिया जी इसके साथ ही। तो खुदा हाफिज़ जी।